वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इसहाक खान और आप देख रहे हैं मिस्टर मार्शल आर्ट। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको सिखाया था फ्रंट और डाइव रोल। दोस्तों, उसका जो तीसरा स्टेप है वो है लेग सर्कल, जो कुछ इस तरह से दिखता है। हम आपको दिखाने वाले हैं। दोस्तों, अगर इससे पहले वाली वीडियो आपने नहीं देखी है तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए, आप वहां जाके देख सकते हैं। दोस्तों, ये है लेग सर्कल जो हम आपको भी सिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो की तरफ। हमारी वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकन को भी हिट कर दीजिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।